कोमोडो ड्रैगन तो आपने जरूर देखा होगा, जिस जानवर को एक बार काट ले वो दोबारा जिंदा नहीं बचता। यहाँ ये कोमोडो इस बफेलो के सिर पर काटने की कोशिश करता है, लेकिन ये बफेलो पीछे हट जाती है और फिर दोबारा से ये कोमोडो भैंस के पैर पर हमला करके उसके पैर में काट लेता है। दरअसल कोमोडो को एक बार काटने से जानवर कुछ ही समय में धीरे धीरे मर जाता है और कोमोडो उस जानवर के पीछे जाकर उसका शिकार कर लेते हैं। जो इस बफेलो के साथ हुआ, इस बफेलो के मरते ही कोमोडो इसे अपना भोजन बना लेते हैं।